देखो, अमेरिका वालों को इतना एडवांस हो गए हैं कि वह अब जानवरों के लिए खेतों से चारा काटने और उस चारे को तुरंत पैक करने की भी मशीन बना दिए हैं। अमेरिकियों के इस दिमाग के लिए एक लाइक तो बनता है दोस्तों। देखो, हाईवे रोड के साइड में पेड़ पौधे लगे रहते हैं ना, जब पेड़ों की टहनियां बड़ी हो जाती हैं तो रोड पे लटक जाती है, जिससे काफी एक्सीडेंट होता है। इसलिए बड़े हुए टहनियों को काट के छांटा जाता है। समुद्री सिपाहियों को नेवी ज्वाइन करने के लिए पहले ट्रेनिंग दिया जाता है, जो कि देखो, पहले इस कंटेनर में सबको बैठा के पानी में डुबा देते हैं ताकि उनको पानी में ज्यादा देर रहने की आदत हो जाए। समुद्रों में गाड़ियां तो चलती नहीं, इसलिए देखो, शिप पे लोड करके एक जगह से दूसरे जगह तक गाड़ियां ले जाते हैं। बड़े बड़े सीमेंट के बोम्बे को देखो, ऐसे जेसीबी से टोचन देके मिट्टी पे उतारते हैं ताकि सीमेंट का बोम्बा टूटे ना।